अरे मैं इस क्रीम को खा लेती हूँ। अरे मजा आ गया। अरे ये क्या, दादाजी आ गए। चलो दादाजी के पास चलती हूँ। अरे दादाजी आ गए, लो चिंकी सामान, चलो। अरे दादाजी, आप मेरे लिए बिस्कुट ही लेकर आते हो। मुझे आप कुछ पैसे दे दो। हाँ चिंकी बेटा, ये लो पैसे, इससे आप कैंडियाँ खा लेना। हाँ दादाजी, मैं कैंडी ही लूंगी। चलो दुकान पर। अंकल मुझे एक कैंडी दे दो। हाँ चिंकी, वहाँ से धरी है, वहाँ पर से कैंडी ले लो तुम। अरे ये कैंडी मैंने बहुत दिनों बाद खाई है। अरे मजा आ गया। चलो मैं इस वाली पापड़ को ले लेती हूँ। अरे ये पापड़ तो देखने में बहुत स्वादिष्ट है। और आप लोग भी सब्सक्राइब करके जाना।